गाइज, हम पक्षी किन्हें कहते हैं? जो हवा में उड़ते हैं। पर ऐसा नहीं है गाइज, एक पक्षी ऐसा भी होता है जो हवा में नहीं उड़ सकता क्योंकि उसके पंख नहीं होते हैं, और उसका नाम है कीवी। तो है ना अमेजिंग फैक्ट। ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। थैंक यू गाइज।